वृंदावन की उस पावन भूमि पर जहाँ हर कण में प्रेम बसता है, एक संध्या धीरे धीरे उतर रही थी। यमुना के तट पर केसरिया आकाश की छाया पड़ रही थी और कदम्ब के वृक्ष मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। उसी समय बंसी की मधुर तान गूंजी। यह श्रीकृष्ण थे। राधा रानी गोपियों के साथ यमुना से जल भरकर लौट रही थी। जैसे ही बंसी की धुन उनके कानों में पड़ी, उनका हृदय पुलकित हो उठा। वह धुन कोई साधारण स्वर नहीं थी, उसमें प्रेम था, विरह था और आत्मा की पुकार थी। राधा सब कुछ भूलकर उसी दिशा में बढ़ चली जहां से बंसी बोल रही थी। कदम्ब के नीचे कृष्ण खड़े थे, श्याम वर्ण पीतांबर धारण किए, होठों पर मंद मुस्कान। राधा को देखते ही उनकी बंसी रुक गई। दोनों की दृष्टि मिली और उस क्षण समय थम गया। न कोई शब्द, न कोई संकोच, बस निश्चल प्रेम। कृष्ण ने मुस्कुराकर कहा, राधे, तुम्हारे बिना मेरी बंसी भी मौन हो जाती है। राधा ने लज्जा से सिर झुका लिया और कोमल स्वर में बोली, और मेरे बिना आपकी बंसी क्यों बोलती है कान्हा? कृष्ण हंस पड़े। उन्होंने कहा, क्योंकि हर स्वर में तुम्हारा नाम बसता है। यमुना की लहरें साक्षी बनी। चंद्रमा ने उस प्रेम को निहारा। यह प्रेम किसी बंधन का नहीं था, न मिलन की लालसा, न बिछोह का भय। यह प्रेम आत्मा से आत्मा का था, जहाँ राधा कृष्ण में थी और कृष्ण राधा में। जब रात्रि गहराने लगी, राधा ने लौटने की बात कही। कृष्ण ने केवल इतना कहा, राधे, दूरी केवल देह की होती है, प्रेम तो सदा एक रहता है। राधा मुस्कुराई और उस मुस्कान में पूरा वृंदावन खिल उठा। वृंदावन जहाँ की वायु में प्रेम घुला है, जहाँ की धूल भी चरण वंदना करती है और जहाँ यमुना की हर लहर राधे कृष्ण का नाम जपती है, उसी वृंदावन में एक दिव्य बालक ने जन्म लिया। नंद बाबा के आंगन में, यशोदा मैया की गोद में। श्याम वर्ण, कमल से नेत्र और मुख पर ऐसी मुस्कान कि जो देखे वही अपना सब कुछ भूल जाए। यह कोई साधारण बालक नहीं था, यह स्वयं श्री कृष्ण थे। उधर बरसाने में वृषभानु राजा के घर एक कन्या ने जन्म लिया। जन्म के समय आंखें बंद थीं, पर चेहरे पर अद्भुत तेज था। जैसे ही नंद बाबा श्री कृष्ण को लेकर बरसाने पहुंचे, उस कन्या ने आंखें खोल दीं और पहली दृष्टि सीधे कृष्ण पर। वही क्षण था जब राधा और कृष्ण एक दूसरे को पहचान गए। यह पहचान इस जन्म की नहीं थी, यह पहचान आत्माओं की थी। राधा कोई साधारण बालिका नहीं थी, वे प्रेम की मूर्ति थीं। उनकी हंसी में माधुर्य था, उनके मौन में गहराई थी,